दोस्तों, इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप अपने फ़ोन की आवाज़ को किस प्रकार से बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल स्क्रीन पर आना है और यहाँ पर देखिए सेटिंग पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर अगर आपके फ़ोन की आवाज़ कम आ रही है तो यहाँ पर रिंगटोन लिखा होगा, इसको आपको यहाँ पर मीडियम कम होगा, यहाँ पर आपको तेज़ करने से आपको तेज़ आवाज़ हो जाएगी। यहाँ मीडियम मतलब वॉल्यूम कम है ना, उसको आपको तेज़ कर देने से आपका वॉल्यूम तेज़ हो जाएगा। यहाँ पर अलार्म जैसे कम दिया रहता है ना, तो अलार्म तेज़ हो जाएगा। इस तरह से आप अपनी फ़ोन की आवाज़ को तेज़ कर सकते हैं।